सो फाइनली फ्रेंड्स हमारी LG 7780 जिसका बॉक्स पर नेम मेंशन किया है 43UM77। इसके फीचर्स देख लीजिए फ्रेंड्स। थिंक AI फीचर्स, ब्राइट पैनल। मैंने पहली बार किसी LG के पैनल में इतना ब्राइटनेस देखा है। 35 वॉट्स के स्पीकर्स हैं जिसमें इनबिल्ट बूफर है जो कि साउंड काफ़ी अच्छा आता है। 4K एक्टिव HDR जो कि काफ़ी अच्छा ब्लैक आता है। और इसमें है मैजिक रिमोट जो कि यहाँ पर दिया गया है। 43 इंच 2019 मॉडल। 2019 की सबसे बेहतरीन टीवियों में से ये टीवी मुझे लगी है, जिसका HDR सपोर्ट 4K और बजट वाइज भी काफ़ी अच्छी है। इसका बॉक्स पर प्राइस मेंशन किया है। मैं आपको प्राइस दिखा देना चाहता हूँ। इसका बॉक्स पे प्राइस है 60,990, ऑलमोस्ट 61,000 रुपीज़। और काफ़ी बेहतरीन टीवी है, वन ऑफ द बेस्ट टीवी। मुझे इस टीवी में कोई कमी नहीं महसूस हुई और काफ़ी एक्साइटेड हूँ इस टीवी के लिए। कल मेरे टीवी की इंस्टॉलेशन के लिए LG के पर्सन आएंगे घर पे। जब वो आएंगे तब मैं आपको बाकी का प्रोसेस दिखाऊंगा और आपको टीवी भी दिखाऊंगा चालू करके। उसके साथ क्या क्या बॉक्स में आता है वो भी आपको दिखाऊंगा। और आई एम वेरी एक्साइटेड और मुझे लगता है आपको भी काफ़ी अच्छी लगेगी ये टीवी। इसके अंदर जो एक स्मार्ट टीवी में जो फीचर्स होने चाहिए वो सारे के सारे फीचर्स इस टीवी में हैं। एंड मैंने काफ़ी रिसर्च किया इस टीवी के लिए और फाइनली आई गॉट दिस। और कल जब हमारा इंजीनियर आएगा तो डेफिनेटली आपको मैं इसकी अनबॉक्सिंग और क्या क्या साथ में आता है बॉक्स में वो सब दिखाऊंगा। ये इसका रिमोट है जिसमें वॉल्यूम, माइक, बटन्स, स्विच ऑफ का बटन है, नेविगेशन बटन, स्क्रॉल बटन, बैक, नेटफ्लिक्स, अमेज़ॉन और कुछ स्पेशल पोर्ट्स दिए गए हैं। और ये रही टीवी LG 7780 अल्ट्रा ब्राइट पैनल, 4K वीडियोस। मैंने YouTube नहीं बोला, शायद इसलिए नहीं खोला उसने। प्ले 4K videos on YouTube. The YouTube video found for the keyword 4K videos. इसकी क्लियरिटी बहुत अच्छी है, बहुत ज़्यादा अच्छी। इसका पैनल भी बहुत ज़्यादा ब्राइट है। शायद मेरा कैमरा वो कैच नहीं कर पा रहा है जो मैं रियल देख पा रहा हूँ। एक्चुअल में रेड काफ़ी अच्छे रेड है, शायद मेरा कैमरा उतना अच्छा रेड नहीं ले पा रहा है। और आई एम वेरी हैप्पी विद दिस टीवी। नॉर्मली LG की टीवी में इतना ब्राइटनेस नहीं होता जितना ब्राइटनेस इस टीवी में दिया गया है। दैट इज़ द रीज़न आई बॉट दिस टीवी। इसमें
डॉल्बी साउंड दिया है विद DTS, और पीछे एक बुफर भी दिया गया है, और जो कि आपको साउंड की कमी महसूस नहीं होने को देगा। आपको एक होम थिएटर की भी ज़रूरत नहीं है इस टीवी को खरीदने के बाद। और ये 43 इंच का टीवी है। यदि आपका घर 200-250 स्क्वायर फीट का है तो मुझे नहीं लगता कोई इशू आएगा आपको देखने में। इसकी क्लैरिटी तो बहुत ज़्यादा अच्छी है, और इसमें HDMI के 3 पोर्ट हैं और USB के 2 पोर्ट्स हैं। HDMI में आर्क का भी है, जिससे आप अपने होम थिएटर्स को कनेक्ट कर सकते हैं। काफ़ी सारे फंक्शंस है इस टीवी में, काफ़ी सारे सॉफ्टवेयर दिए गए हैं बाय LG। बट इसमें एक माइनस पॉइंट है कि आप बाहर के सॉफ्टवेयर जो है वो अपलोड नहीं कर सकते, साइड अपलोड्स। बाकी जो LG के जो सॉफ्टवेयर हैं उसको आप अच्छी तरह से यहाँ पे स्ट्रीम करके देख सकते हैं। Amazon प्राइम और Netflix पे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी क्लैरिटी आती है, क्योंकि उसमें 4K वीडियो सपोर्टेड है Netflix में, और Amazon पे भी कुछ 4K वीडियोस सपोर्ट करते हैं। ये टीवी मुझे 3 साल की वारंटी के साथ मिला है, सो आई एम वेरी हैप्पी विद दिस टीवी। आपको मैं इसका एक साउंड सुनाता हूँ। 4K वीडियोस ऑन बॉलीवुड। The YouTube video found for the keyword 4K videos on Bollywood. चलो ये प्ले करते हैं। It's superb guys, superb। ये वॉल्यूम मेरा 25 है और ये इनफ है मेरे घर के लिए, बट फिर भी मैं थोड़ा वॉल्यूम बढ़ा देता हूँ। I love these days। क्या बोलते हैं तेरी जैसी